हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे, अपनी अपनी ज़िंदगी में व्यस्त होंगे। आपको मेरे न्यू ब्लॉग में स्वागत है गाइस। अभी सुबह का टाइम है गाइस, 7:30 हो रहा है। बारिश आज हो रही रात से ही, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। अभी मैं सो के उठी देखी बारिश हो रही है, उठ के बरस करने लगी। सुबह का टाइम है, सब ब्रश करने में लग गए हैं। वो कोई भी ब्रश कर रही है, मम्मी भी करने जा रही है। ये क्या है गाइस, कमेंट में ज़रूर बताना। गांव वालों को तो पता होगा, शहर वालों को नहीं पता होगा। क्या है, बारिश आई पता नहीं कहाँ से। देखे उन लोग साइकिल में हवा भरा रही है। अभी पापा दूध लेके जा रहे हैं डेयरी, इसलिए हवा भर रहे थे। दोनों भी सो के उठ गए, तो इधर ही मस्ती कर रही है। मम्मी भैंस को खिलाने के लिए ढूंढ रही है पशुआहार। ये बोल रही इधर ही सारा कबाड़ इधर ही सबको रखने को होता है और जगह कहीं नहीं मिलता। इधर बिस्तर लगा बटोर रहा है, मच्छरदानी निकाल रही है। सामने को देखो क्या कर रही है, बहुत मस्ती करती है। देखो बाहर गाइस बारिश हो रही है, देखो सब लोग छाता लेके जा रहे हैं। कितना अच्छा लग रहा है बाहर का भी। मैं भी अपना मच्छरदानी बटोर लेती हूँ, बिस्तरा उस्तरा फोल्ड करके रख देती हूँ।